الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما أو كما قال عليه الصلاة والسلام برادران اسلام بزرگان محترم امت کے غیور نوجوانوں سب سے پہلے ہم اپنے خالق اور مالک کا شکر ادا کرتے ہیں اس خالق و مالک نے ہمیں اور آپ کو اتنی بڑی سعادت نصیب فرمائی اتنا بہترین موقع نصیب فرمایا کہ آج ہم سب مل بیٹھ کر اللہ اس کے رسول کا ذکر کر رہے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسی مجلس جس میں اللہ اس کے رسول کا تذکرہ ہوتا ہے اللہ کی حمد و ثنا ہوتی ہے تو اللہ کے رحمت کے فرشتے اترتے ہیں اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں بہت مبارک ہے وہ حضرات جن کو ایسی مجلسوں میں بیٹھنا نصیب ہو جائے وہ بھی اللہ کا پاکیزہ گھر جس کے بارے میں حدیث پاک میں آیا کہ دنیا کی سب سے بدترین جگہ بازار ہے اور دنیا کی سب سے مقدس جگہ اللہ کا گھر مساجد ہے آپ یوں تصور کیجئے یہ خیال کیجئے کہ ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں روئے زمین کا سب سے مقدس ٹکڑا ہے مقدس حصہ ہے اس لیے کہ وہ یہ وہ گھر ہے جس کو قرآن نے اور اللہ نے اپنی طرف نسبت کیا کس کی طرف اپنی طرف نسبت کیا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ کیا فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ مساجد مسجد ایک مسجد کہتے ہیں مساجد کے معنی ساری مسجدیں ایک سے زیادہ ساری مساجد وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ بے شک ساری مساجد للہ کس کی ہے اللہ کی مساجد اللہ کا گھر ہے یہاں کسی کی دال نہیں گلتی ہے یہاں اللہ کا حکم چلتا ہے بڑا سے بڑا بادشاہ وقت آ جائے لیکن جہاں اسے جگہ ملے گی وہی نماز پڑھنا پڑے گا کوئی بھید بھاؤ اللہ کے اس گھر میں نہیں ہے جیسا کہ اور مذاہب میں دھرم کے اعتبار سے یہاں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ رہا یہاں تک کہ ایک مصلی جو پانچ وقت ایک جگہ پر نماز پڑھتا ہے گویا کہ اپنے تصور میں اپنے ذہن میں وہ یہ تصور کرتا ہے کہ میری یہ جگہ ہے ہمیشہ پابندی سے وہ نماز پڑھتا ہے لیکن کسی وقت بھی کوئی اجنبی آدمی آ کر کھڑا ہو جائے تو اس کی جرت نہیں کہ ہٹا دے اس لیے یہ اللہ کی مسجد ہے جس کو جہاں جگہ مل جائے اس کا حق ہے وہ وہاں پڑھے یہ حق اللہ نے دیا ہے یہ حق رسول اللہ نے دیا ہے یہ امتیازات کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے معاشرے سے ہٹایا ہے ان برائیوں کو ان بیماریوں کو ہٹایا ہے کہ ایمان ایک ہے کوئی نفرت کی چیز نہیں ہے اللہ کے گھر میں جو جہاں آ کر کھڑا ہو جائے اس کا حق ہے کہ وہاں نماز پڑھ سکتا ہے اللہ رب العالمین نے بہت اونچی جماعت ہمیں بنایا ایسی امت میں پیدا کیا ایسی جماعت میں پیدا کیا
जिसके बारे में अम्बिया अलैहिस्सलाम सैयदना हजरत मूसा करीमुल्लाह जैसे जलील कदर पैगंबर, जिनको अल्लाह से शर्फ बात करने का शर्फ हासिल है। मूसा करीमुल्लाह कहते अल्लाह से बात करने का शर्फ हासिल है। मूसा करीमुल्लाह ने अल्लाह से दुआ किया, ए अल्लाह नबी के बजाय मोहम्मद रसूलुल्लाह का उम्मती बना देता है, ऐ काश कि हम अपने उम्मती होने पर अपनी हैसियत को पहचान लें, अपनी शख्सियत को पहचान लें, अपनी जिम्मेदारी को पहचान लें, अपने मकाम को पहचान लें कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हम हैं जो सारी उम्मतों में सबसे अफजल तरीन उम्मत। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, फरमाया रूए जमीन पर जितने अंबिया अलैहिस्सलाम आए, जितने नबी आए, जितने रसूल आए हैं, सारे नबियों में सारी उम्मतों में सबसे फायद, सबसे असमत वाली, सबसे जिम्मेदारी वाली उम्मत उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अंदाजा कीजिए कि नबी दुआ कर रहे हैं, इस उम्मत का क्या मकाम होगा, इस उम्मत का क्या मकाम होगा। क्या वजह है इस उम्मत की इतनी इम्तियाज की, सारी उम्मतों में सबसे बड़ी और सबसे अजमत वाली उम्मत है, उसकी वजह क्या है? एक सीधी सी बात तो यह है कि हमारी निस्बत उस नबी से है जो नबी सारी उम्मत का नबी है, कयामत तक आने वाले इंसानों का नबी। कुलिया यूहन्नास, ऐने भी आप ऐलान कर दीजिए, ये कोई मौलवी अपनी जबान से नहीं कर रहा है, जो बात हो रही है कुरान की हो रही है। ऐने भी आप ऐलान कर दीजिए, कुलिया यूहन्नास, लोगों के दरमियान कह दीजिए, इन्नी रसूलुल्लाह, मैं अल्लाह का नबी और रसूल हूं, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, अरब के लिए, हिजाज के लिए, मक्के के लिए, मदीने के लिए, शाम के लिए, इराक के लिए, नहीं कायनात आलम के लिए मैं नबी बनाकर भेजा, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, पूरे जमीन का एक एक इंसान, कयामत तक पैदा होने वाला इंसान रसूलुल्लाह का उम्मती होगा, जो ईमान वाला होगा वो फरमा बरदार उम्मती होगा, जो ईमान से महरूम होगा वो बेईमान उम्मती होगा, लेकिन होगा उम्मती, होगा उम्मती होगा। हदीस पाक में आता है कि कोई बच्चा पैदा होता है तो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, किस पर पैदा होता है? फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, ईमान वाला होकर पैदा होता है। अब उसके बाद जिस कल्चर में जाता है, जिस माहौल में जाता है, उस मजहब को, उस तरीके को अपना लेता है और उसी पर जिंदगी गुजारता है, वरना पैदा होता है तो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, पैदा होता है तो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। इसलिए तो फरमाया गया बालिग होने से पहले पहले हुक्म नहीं लगाया जाता, नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, इस्लाम के जो अरकान है उसकी पाबंदियाँ, आदत तो डालना है पहले से। जैसे 7 साल का बच्चा हो गया तो नमाज पढ़ने का हुक्म कीजिए, और 10 साल का हो गया अगर नमाज नहीं पढ़े तो डंडा मारिए, हदीस में आया। कितने बाप ऐसे कि बच्चे को डंडा मारते हैं, माशाल्लाह कुछ ना कुछ तो रहेंगे, उसी से तो दुनिया चल रही है। हर ज़माने में कुछ लोग हैं ऐसे नमूना, लेकिन अक्सरियत ऐसी नहीं है, अक्सरियत ऐसी बेराह छोड़ दिया अपनी औलादों को, हाँ पढ़ा दिया, लिखा दिया, हो गया। बहरहाल मौजू बदल जाएगा, बात यह अर्ज कर रहा था कि हमारी एक हैसियत है, हमारी एक जिम्मेदारी है, हमारा एक मकाम है, वो मकाम ये है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उम्मत। कुरान मजीद ने ऐलान फरमाया, या अय्युहन नास, ऐ लोगो, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़कर व उन्सा, एक इंसान से, एक आदम की, आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया हमने मुज़क्कर और मुअन्नस बनाया, मिन ज़कर व उन्सा, औरतें भी बनाया, मर्द भी बनाए, और नस्लें वहां से शुरू हो गई। उसके बाद आगे फरमाया वजअल्लाकुम शुऊबा, और हमने कबीले बनाए, क्या बना दिए? कबीले बनाए, अलग अलग कबीले बनाए, क्यों बनाया कबीला? लितआरफू, एक दूसरे की पहचान कर सके,
एक दूसरे से तारुफ कर सकूं, एक दूसरे के हालात मालूम कर सकूं। हमारी जिंदगी ऐसी नहीं है, एक जाब्ते वाली जिंदगी है, एक वसूली जिंदगी है। हमने अपनी जिंदगी को मनचाही जिंदगी बना ली, और बात हमने अपनी जिंदगी को मनचाही जिंदगी बना लिया ये और बात है, लेकिन अल्लाह ने और नबी पाक अलैहिस्सलाम के जरिए जो अल्लाह ने हमें जिंदगी का तौर तरीका सिखलाया है वो जाब्ते वाली जिंदगी है। वो जाब्ता ये है कि जब हम सोते हैं तो नबी ने सिखलाया दुआ करो अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, ए अल्लाह मैं अल्लाह के नाम से सोता हूं और अल्लाह के नाम से उठता हूं। हमें वसूल वाली जिंदगी दी गई, जाब्ते वाली जिंदगी दी गई, मनचाहा जैसे गुजार लिया वो जिंदगी कामयाब जिंदगी नहीं है। कामयाब जिंदगी वो है जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के सुन्नत के मुताबिक होगी, वही जिंदगी कामयाब जिंदगी, जाब्ते वाली जिंदगी सिखाए। और फरमाया जब सो जाओ सुबह उठो तो पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर, हम तो मर चुके थे बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर, फिर उसके बाद अल्लाह ने जिंदगी बख्शी उठाया चंगा बना दिया। हज़रत शेख़ुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह अपनी तफसीर में लिखते हैं जब सोकर इंसान उठता है चंगा हो जाता है। क्या हो जाता है? इंसान जब आता है दिन भर काम करता है, कोई फैक्ट्री चलाते हैं, अलग अलग तरीके से काम करते हैं, मेहनत के काम करते हैं, हलाल रोजी के लिए दौड़ धूप करते हैं, दिन भर थक करके आते हैं और रात में ऐसी हालत हो जाती है घर से कोई ऑर्डर किया जाए कुछ लेकर आओ, नहीं नहीं अब मैं बाहर जाने की हिम्मत नहीं हो रही, बदन हाथ में इतना थकान है अब बाहर जाने की हिम्मत नहीं हो रही है, अब बेचारा थका मादा खा पी कर सो गया। अल्लाह ने फरमाया वजअलना लैला लिबासा, हमने रात को लिबास बना दिया तुम्हारे लिए, जैसे हमारे जिस्म का ये कपड़ा हमारे जिस्म को ढांक देता है छुपा लेता है, ऐसे रात की स्याही इंसान को अपने अंदर ढांक लेती है और आराम के लिए सुला देती है। और फिर क्या होता है जब सुबह उठता है तो ऐसा चंगा होता है कि जिस्म पे कोई थकान ही नहीं। क्या नींद की नेमत है, उस शख्स से पूछिए जिसको नींद नहीं आती हो, उस नींद की कदर पूछिए। इसलिए कहा गया हदीस पाक में सेहत के ज़माने में और जवानी के ज़माने में इबादत कर ली जाए, बुढ़ापे का इंतज़ार न किया जाए, वरना हमारे आज़ा हमारी जबान हमारे हाथ हमारे कदम हमारे आमाल साथ नहीं देंगे, कुरान सही पढ़ना चाहेंगे जबान साथ नहीं देगी, हाथ से किसी की मदद करना चाहेंगे साथ नहीं देगा, कदम से किसी की मदद करना चाहेंगे कदम साथ नहीं देगा। ना क़याम कर सकते हैं सही, ना रुकू सही कर सकते हैं, ना सजदे सही कर सकते हैं, इबादत भी सही नहीं होगी। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया जवानी का एक सजदा बुढ़ापे के 70 सजदे पर भी भारी। हम है कि जवानी अय्याशी में गुजार रहे, क्या गुजार रहे? अय्याशी में गुजार रहे, जवानी का मौका है, बुढ़ापा होगा थोड़ी मिलेगा, जवानी है जहाँ मन चाहे चले गए, जो दिल में आया कर लिया, माँ बाप नाराज़ हो जाए तो नाराज़ हो जाए, भाई नाराज़ हो जाए तो नाराज़ हो जाए, घर के लोग खफा हो जाए तो खोफा हो जाए, हमारी ख्वाहिशात पूरी होनी चाहिए। अल्लाह के कुटाई जब होगी ना तब मालूम पड़ेगा कि नफ्स क्या चीज़ है, नफ्स की इत्तबा क्या चीज़ है। दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वजअलनाकुम शुउबा वक़बाइल लितअारफू, कबीले हमने इसलिए बनाए ताकि तुम आपस में तआरुफ करो, एक दूसरे को पहचानो, एक दूसरे का तआवुन करो, एक दूसरे की मदद। और आगे फरमाया ये नहीं समझना कि मैं सैयद खानदान को, क्या है कबीला अलग है ना, सैयद हैं खान हैं पठान हैं शेख हैं और कौन कौन कितने कबीले हैं, तो अल्लाह ने बड़ा जाब्ता दिया। इसीलिए बताया ना कि हमारी जो जिंदगी है वो जाब्ते वाली जिंदगी है, वो सून वाली जिंदगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन आगे फरमा रहे हैं इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह, ये दिमाग से निकाल देना कि मैं सैयद खानदान का हूं, मेरा दर्जा बहुत ऊंचा है। सही बात है, निस्बत तो बहुत ऊंची है, उस निस्बत की इज्जत रखना पास रखना।
आज तो टाइटल चलता है सैयद पे, क्या चलता है टाइटल, सैयद अपने से लिख लेते हैं। सैयद लिखने का उस शख्स को हक है जिसका नसब नामा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, वही सैयद लिखने का हक था। आज तो लकब चलता है, क्या चलता है लकब चलता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं तुम जिस खानदान के हो, अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा में ऐलान फरमाया, फरमाया कि आज मैं ऐलान करता हूं किसी अरबी को किसी आदमी पर कोई फजीलत नहीं, किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं है, फजीलत अगर है तो तकवा की फजीलत है। क्या फरमाया, जिसका तकवा अच्छा है वही, जिसका कैरेक्टर अच्छा है, जिसके मामलात अच्छे हैं, जिसके लेन देन अच्छे हैं, जो अल्लाह से डरने वाला है, नबी की सुन्नत और नबी के हदीस पर अमल करने वाला है, वही सबसे अच्छा है। उसी को कुरान ने भी यहां कहा, इन अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, जिसका तकवा सबसे अच्छा होगा वही अल्लाह से सबसे ज्यादा करीब होगा, सबसे ज्यादा करीब होगा। तकवा पैदा करना है, अपने अंदर तकवा पैदा करना, अपने अंदर अल्लाह का डर पैदा करना और ये यकीन पैदा करना कि करने वाली जात अल्लाह, अल्लाह के करने से सब कुछ होगा और अल्लाह नहीं चाहेगा तो नहीं होगा, ये ईमान रखना, ये अकीदा रखना। इसमें थोड़ा सा भी कमी पाई गई तो हम नाकाम हो जाए। याद रखिए, दरख्त का एक पत्ता अल्लाह की मर्जी के बगैर गिर नहीं सकता है, हिल नहीं सकता, हमारा एक कदम आगे जा नहीं सकता है, हमारा एक कदम आगे बढ़ नहीं सकता है जब तक कि अल्लाह की मर्जी ना हो। हमारी जबान एक बार सुभानअल्लाह या एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कह नहीं सकती है जब तक रब की मर्जी ना हो, रब की मर्जी ना हो। अल्लाह की ताकत को पहचानिए, अल्लाह की कुदरत को पहचानिए। हम ईमान वाले हैं, हम नहीं पहचानेंगे तो कौन पहचानेगा। तो अल्लाह ने ये कबाइल इसलिए बनाए, तो आप बताइए क्या अंदाजा है। खास खास मौके ऐसे हैं जो हमारे लिए अल्लाह ताला ने इबादत का मौका दिया। ये शबे बारात त्यौहार नहीं है, दिमाग से निकाल दीजिए, शबे बारात त्यौहार नहीं है, ये शबे बारात इबादत की रात है। इसकी रात है इबादत की रात है, शबे कदर इबादत की रात है। इसको त्यौहार नहीं बनाना। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एहतमाम किया है वो एहतमाम हमें करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, हदीस पाक में आता है कि सबसे ज्यादा रोजा रमजान के बाद अल्लाह के नबी शाबानुल मुअज्जम में रखते, कसरत के साथ शाबानुल मुअज्जम में रोजा रखते थे। बाद रिवायत में आया कि पूरा महीना आपने रोजा रखा, सहाबा ने देखा, सहाबा ने रोजा रखना शुरू कर दिया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना फरमाया आप रोजा ना रखो। क्या अल्लाह के नबी मैं भी रखता हूं, मुझे भी शौक और जज्बा है नेकी कमाने का। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नहीं, 15 शाबान के बाद अगर लगातार पै दर पे रोजा रखोगे तो तुम्हारे आजा कमजोर हो जाएंगे, फिर ये नफल है और रमजान का फर्ज है, नफल की वजह से फर्ज में कोताही आ जाएगी, इसलिए कसरत के साथ 15 शाबान के बाद तुम रोजा मत रखो। आज भी यही हुक्म है, गाहे बगाहे रख लीजिए लेकिन लगातार जो है 16, 17, 18, 19, 20 लगातार रोजा हरगिज़ मत रखिए, इसलिए कि नवाफिल है और रमजान का रोजा फर्ज है, फर्ज। शाबान मुअज्जम में तिर्मिजी शरीफ में एक रिवायत आई, अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान दुनिया पर तशरीफ लाते हैं और बंदों की दुआओं को कबूल करते हैं। एहतमाम करना चाहिए लेकिन उसी बात का एहतमाम करना जिसकी हदीस इजाजत देती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका और आपके आमाल और आपकी सुन्नत इजाजत देती है, उसी तरीके को अपनाना, उससे हटेंगे फिर हम नाकाम हो जाएंगे। चाहे रमजान की ताक रात हो या शबे बारात की रात हो, रात में इबादत करने का एक ज़ाब्ता बनाए, एक वसूल बनाई, रात को 3 हिस्सों में तकसीम कीजिए, और चाहे रमजान की शबे कदर हो या शबे बारात हो, पूरी रात जागना जरूरी नहीं है।
अपनी सहूलत के अतबार से, बशाशत के अतबार से, तबीयत के अतबार से जितनी इबादत हम कर सकते हैं कीजिए। जैसा कि जुमा में आपको बताया गया था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10-10 पारे, 6-6 पारे जुज एक एक रकात में अल्लाह के नबी पढ़ जाते थे। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछ लिया, रसूल अल्लाह आप तो बख्शे बख्शाए हैं और आप इतनी लंबी नमाज पढ़ते हैं, आपका कदम मुबारक सूज जाता है, फूल जाता है, वर्म आ जाता है। तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया, आए आयशा, मैं इबादत करके अपने रब का शुक्र गुजार बंदा ना बनूं, मेरा मुझसे ज्यादा राजी हो जाए, ये काम ना करूं। इबादत कीजिए सुन्नत के तरीके पर करना। तो इसलिए एक हिस्सा तिलावत कीजिए, अज़कार कीजिए, जिक्र कीजिए, तौबा कीजिए, इस्तग़फ़ार कीजिए, और दूसरा हिस्सा नमाज पढ़िए, नमाज पढ़िए, तहज्जुद पढ़िए। सारी नमाजों में फ़राइज़ और वाजिबात के बाद सबसे बड़ी इबादत वाली नमाज जो है वह तहज्जुद की नमाज, तहज्जुद की नमाज पढ़िए, और उसके बाद दुआ का एहतमाम कीजिए। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम नमाज इस तरह पढ़ो जैसे मुझे देख रहे नमाज पढ़ रहे। कैसे पढ़ो? जैसे मुझे देख रहे नमाज पढ़ो। मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रिवायत में इस तरह आया कि आप नमाज से फारिग होकर तशरीफ फरमाए। एक रिवायत में आया कि आपने सलाम फेरा और उसके बाद देखा है एक बद्दू आए, देहात से आए, सहाबी आए, और गालिबन रिवायत में शरे जानी में रिवायत आई है और नाम के साथ आया है कि हजरत खल्लाद उसूल शासी है, हजरत खल्लाद इब्ने राफे रजी अल्लाह नमाज को आए और चटपट नमाज ले जाए। हमारी नमाज हो रही ना जी, 2 मिनट में 4 रकात अदा हो जाती, कौवे जैसा सजदा, कौवे जैसा रुकू। 3 बार कम से कम दर्जा 3 है, सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला। 3 कम से कम दर्जा 3 बार सुभान अल्लाह पढ़ता, सुभान रब्बी अल आला। अगर आप नहीं पढ़ेंगे और सजदे में गए, पेशानी रख दिया, उठ गए, सजदा अदा हो जाएगा, लेकिन सुन्नत को छोड़ दिया आप, वो नेकी आपको नहीं मिलेगी, नबी की सुन्नत वाली नमाज नहीं हुई आप। अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं, सल्लू कमा तुमूनी उसल्ली, इस तरह नमाज पढ़ो जैसा मैं नमाज पढ़ रहा हूं, मुझे तुम नमाज पढ़ते हुए देख रहे। वो सहाबी आए और आने के बाद नमाज पढ़ते, अल्लाह के नबी ने फरमाया लम तुसल्ली इर्जे फसल्ली फइन्नका लम तुसल्ली, लौटो नमाज दोहराओ, नमाज फिर से पढ़ो, तूने नमाज नहीं पढ़ा। एक बार पढ़ा, 2 बार पढ़ा, 3री बार पढ़ा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद उनको नमाज का तरीका सिखाया। इसी हदीस से इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े 4 इमाम हैं, 4 इमाम हैं, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं और इस हदीस से नकल करते हैं कि नमाज के अंदर तादील अरकान, तादील अरकान कहते हैं क़याम है, रुकू है, सजदे हैं, दोनों रुकू के दरमियान, दोनों सज्दे के दरमियान बैठना है, यानी नमाज के सारे आज़ा को ठहर कर इत्मीनान से अदा करने का नाम तादील अरकान। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत खल्लाद इब्ने राफे रजी अल्लाह तआला की इस हदीस से अखज किया मसला, मसला को निकाला कि अल्लाह के नबी नमाज को दोहराया और फरमाया कि तुम नमाज पढ़ो, नमाज तुम्हारी नहीं हुई। तो इसलिए हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने मसला लिखा के तादील अरकान वाजिब है, तादील अरकान वाजिब है, यानी नमाज के हर रुकन को ठहर ठहर कर अदा करना वाजिब और जरूरी है। तो आप बस समझ लीजिए कि नमाज हमें किस तरह पढ़नी चाहिए, ठहर कर इत्मीनान के साथ अल्लाह के लिए पढ़ रहे हैं और 10 मिनट का वक्त लगाए, 4 रकात पढ़ना है, 6 रकात पढ़ना है, जरा इत्मीनान से कर ले। दुनिया के कामों के लिए 10 मिनट की जगह 1 घंटा लग जाता, कोई बात नहीं, काम होना चाहिए। क्या बोलते हैं? काम होना चाहिए, और काम हो गया कहते हमारी मेहनत कामयाब हो गई, मैं कामयाब हो गया, 10 मिनट के बजाय 1 घंटा लग गया, कामयाब हो गया। और नमाज में, नमाज में क्या हालत होती है, 10 मिनट के बजाय चलो 8-2 सुन्नत पढ़ लेते हैं, नहीं, 4 रकात फर्ज अदा हुई, ऐसा भागते हैं जैसे कोई शैतान भगा रहा,
कोई बहुत बड़ी दौलत लूटी जा रही है और बहुत बड़ी मीरास तकसीम हो रही है और सब छूट जाएगी और रह जाएगी। अजीब हाल है, नबी से मोहब्बत का बड़ा लंबा चौड़ा दावा है, यही दावा है, दावा यही है। फर्ज तो अल्लाह के लिए पढ़ लिया, अल्लाह का हुक्म है अकीमुस सलाह नमाज पढ़ो, अल्लाह का फर्ज तो अदा कर दिया, ईशा चार रकात पढ़ लिया, अब चार रकात के बाद दो रकात सुन्नत मुअक्कद है। सुन्नत दो तरह की है, सुन्नत मुअक्कद सुन्नत गैर मुअक्कद। ईशा की नमाज से पहले चार रकात सुन्नत गैर मुअक्कद, गैर मुअक्कद का मतलब गैर जरूरी, पढ़ लिया तो अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं पढ़ा तो कोई मसला नहीं। और ईशा की चार रकात फर्ज के बाद दो रकात सुन्नत मुअक्कद, सुन्नत मुअक्कद उस सुन्नत को कहते हैं जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा पाबंदी से आपने पढ़ा हो, इसलिए उस सुन्नत का पढ़ना जरूरी है। वाजिब तो नहीं है लेकिन पढ़ना चाहिए, और मुसलसल छोड़ने की वजह से वो इंसान गुनहगार होगा। अब जुमा की नमाज पढ़ा, जुमा की नमाज के बाद चार रकात सुन्नत पढ़ा, पढ़ना है बस भागे, मौका ही नहीं है। क्या मोहब्बत है नबी से सुन्नत होने का, ये सिर्फ झूठा दावा है। क्या इसी को क्या बोलते हैं, ये झूठा दावा है, जबान से झूठा दावा है। अमाल से, अमाल से इंसान बनता है, क्या बनता है जी। इसलिए अर्ज ये कर रहा था हजरत खल्लाद इब्ने राफे रजी अल्लाह तआला की हदीस से, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने मसला हस किया कि नमाज के अंदर सारे अरकान को इत्मीनान से अदा करना, जब हमारी नमाज सही होगी, सुन्नत के मुताबिक होगी, नमाज कबूल होगी, फिर उस पर अज्र मिलेगा। तो क्या फरमाया, दूसरा काम करना है नमाज पढ़ना, और आखिर में तीसरा काम यह है दुआ करना। क्या करना है, दुआ करना। आज तो दुआ करना मुसलमान छोड़ ही दिए, इल्ला माशाल्लाह, इतनी बड़ी आबादी में कितने लोग दुआ कर रहे हैं जी। दुआ की अहमियत उठ गई हमारे दरमियान से। आदमी हाँ जब परेशान होता है, सेहत से परेशान है, माल से परेशान है, औलाद से परेशान है, कोर्ट कचहरी में फंसा हुआ है और कोई और मसला फंसा हुआ है, हाँ उस वक्त तो परेशानी है ना, बगैर मांगे चलेगा नहीं, बगैर मांगे दिल में है, करने वाली जात वही है। इसलिए तो अल्लाह किससे गिर गिराते हैं, मेरा काम बना दीजिए, मुझे औलाद दे दीजिए, मुझे रोजी दे दीजिए, मेरी दुकान चला दीजिए, मेरी परेशानी खत्म कर दीजिए, बीमारी को दूर कर दीजिए, शफा अता कर दीजिए। दिल में है लेकिन अमल नहीं है। क्या नहीं है, अमल नहीं है। दिल की गहराई का मतलब यह है हमेशा सिर्फ अपने लिए नहीं, अपनी औलाद के लिए, अपने खानदान के लिए, अपने महल्ले के लिए, अपने कुंबे के लिए, पूरी रियासत के लिए, आलम इस्लाम के लिए और पूरी इंसानियत के लिए दुआ करो। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दुआउ मुखुल इबादा। क्या फरमाया, अद्दुआउ मुखुल इबादा। दुआ इबादत का मग्ज है, मग्ज क्या, ये भेजा पूरे जिस्म में, डॉक्टर के लिहाज से जो है ये हमारी उंगलियां से हरकत कर रही है, तो उसका ताल्लुक यहाँ दिमाग से, यहाँ दिमाग ने कहा इसे हरकत करो तो ये हरकत कर रही है, ये सेंटर है, ये काम करेगा तो जिस्म का सारा ऐसा काम करेगा, अगर दिमाग काम नहीं करेगा तो कुछ भी काम नहीं करेगा, कुछ भी काम नहीं करेगा। तो अल्लाह के नबी ने क्या मिसाल दिया, फरमाया अद्दुआउ मुखुल इबादा। दुआ इबादत का खुलासा है, इबादत का मर्ज है, मोमिन का हथियार है, मोमिन के पास सारे हथियार खत्म हो जाएंगे, सारे असबाब खत्म हो जाएंगे। अल्लाह का दिया हुआ सबसे बड़ा असबाब है वो है दुआ, अद्दुआ मुखुल इबादा। इबादत में वो जिला पैदा की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उलमा लिखते हैं कि ऐसी दुआ जिससे बदन के रोंगटे खड़े हो जाए, रोंगटे है ना रुआ, ऐसी दुआ जिसमें हमारे जिस्म कपकपी जारी हो जाए, हमारे आंखों से बेख्तियार आंसू जारी हो जाए, समझो कि ये दुआ कबूल हो गई। क्या फरमाया, समझो कि ये दुआ कबूल हो गई। हम जराइम पे जराइम करते जा रहे हैं, गुनाह पे गुनाह करते जा रहे हैं, नाफरमानी पे नाफरमानी करते जा रहे हैं, दुआ नहीं कर रहे, दुआ नहीं कर रहे, मांग नहीं रहे अल्लाह से, इसलिए हम आजमाइशों में आ रहे हैं। मेरे दोस्त बुजुर्गो, दुआ का है तमाम, और खास तौर से जो भाई हज के लिए जाने वाले,
अल्लाह के घर में जाने वाले हैं या उमरा पे गए और जाने वाले हैं, उनको चाहिए कि हरम पाक में बैठकर, हदीस पाक में आता है अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स की निगाह सबसे पहले काबा पे पड़ती है और जितनी जायज दुआ मांगेगा अल्लाह जरूर कबूल फरमा लेता है। तो जब हमारी निगाह काबा पे पड़ती है तो अपनी जात के लिए जरूर मांगते हैं, लेकिन एक मोमिन की शान ये होनी चाहिए, ए अल्लाह हम काबा पे निगाह हमारी पड़ी है, हम दुआ मांगते हैं पूरी इंसानियत के साथ भलाई का मामला फरमा और पूरी उम्मत के साथ खैर के फैसले, पूरी उम्मत के लिए दुआ करना, उम्मत की इज्जत के लिए, इफ्तिखार के लिए, आफियत के लिए, परेशानियों से बचने के लिए, मुसीबतों से हिफाजत के लिए, पूरी उम्मत के लिए दुआ करना, तो दुआ का एहतमाम करना और उसके बाद तौबा करना। क्या करना? तौबा करना। तौबा नहीं करेंगे तो मसला बहुत बिगड़ जाएगा, बस एक आयत के बाद बात खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 15वें पारे में फरमा रहे हैं कुल इंसान अल्ज़मनाहु ताइरहु फी उनुकी। आज तो हम मनचाहे जिंदगी गुजार रहे हैं ना भाई, देखिए अदना से अदना दर्जे का अगर मुसलमान है तो कुरान पर उसको यकीन है कि कुरान जो कह रहा है वो सही कह रहा है, क्योंकि कुरान अल्लाह की बात है। अब कुरान ने कह दिया, ऐलान कर दिया, वकुल इंसान अल्ज़मनाहु ताइरहु फी उनुकी, फरमाया हर इंसान का नामे आमाल गले का हार बना रहेगा। क्या रहेगा? गले का हार अल्लाह बना देगा। उसके बाद क्या होगा? फी उनुकी वनुख्रिजु लहू यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंशूरा। वो कब तक लटकेगा गले में? अल्लाह फरमाएंगे क़यामत के दिन खुल जाए, क़यामत के दिन मंशूरा खुल जाएगी किताब, नामे आमाल का दफ्तर जिंदगी के। जब से हम बालिग हुए हैं, बालिग होने से लेकर रूह कब्ज होने तक के सारे आमाल को करामन कातिबीन ने रिकॉर्ड किया है, वो सारा दफ्तर वहां खुला रहे। पासपोर्ट ऑफिस में जाते हैं ना, एक काउंटर से दूसरे काउंटर, दूसरे से तीन से काउंटर जाते हैं। अभी यहाँ का काम खत्म नहीं हुआ, आप उठे नहीं, बोरी आप बिस्तर अपना पेपर डॉक्यूमेंट संभाले नहीं, आपका फाइल हुआ पहुँचा हुआ, दूसरे काउंटर पहुँचा हुआ जी, क्या है इलेक्ट्रॉनिक पहुँचा हुआ है आपका। अल्लाह ने फरमाया ये वही क्या है? ये वही वही इलेक्ट्रॉनिक की तरतीब है जो दुनिया में चल रही जी। तो हमारे नामा आमाल रिकॉर्ड हो रहे, जब क़यामत के दिन खबर से उठेंगे तो हमारा दफ्तर मौजूद रहेगा। जैसे काउंटर पर दफ्तर मौजूद रहता है ना, हमारी जिंदगी जब खुलेगी तो हमारा दफ्तर मौजूद रहेगा। अल्लाह फरमाएगा इकरा पढ़ो। क्या फरमाएंगे? इकरा किताब पढ़ो अपना दफ्तर। निकाह का दफ्तर नहीं, यहाँ दफ्तर से बड़ा सिर्फ निकाह पे चले जाते। किसका दफ्तर पढ़ो? जिंदगी का दफ्तर पढ़ो, कितनी नमाजें पढ़ी है, कितने को धोखा दिया, कितने की जमीन को हड़पा, कितने को बेकसूर मारा, कितने को गालियां दिया, माँ बाप माँ बाप को कितना सताया, बीवी बच्चों पर कितने थप्पड़ मारे और कितने सताए, और कितना हलाल खाया, कितना हराम खाया, कितना गीबत किया, कितना जना किया, कितना शराब पिया, सारी जिंदगी के अमाल के तरह दफ्तर है। इकरा पढ़ कफा भी नफ्से कल यौमा अलैक हसीबा। और तू बता, आज मैं नहीं बताऊंगा, तू बता। क्या अंदाज है अल्लाह जी, रोंगटे खड़े हो जाते। सोचिए सिर्फ बयान, लच्छे बयान के पीछे मत पड़िए, कुरान का तर्जुमा सुनिए, कुरान का तर्जुमा सुनिए, एक मैसेज को साथ लेकर जाइए। मरते वक्त तक इंशाअल्लाह सुनना, इंशाअल्लाह इस आयत को जहन में रखूंगा कि क़यामत के हमारे आमाल का हिसाब हो। अल्लाह फरमाएंगे इक़रा किताबक कफ़ा बि नफ़्सिक अल्यौम अलैक हसीबा, ये तेरा दफ्तर है, पढ़ो तो खुद बता आज जन्नत के लायक है कि जहन्नम के लायक। वसीक الذين كفروا الى جهنم زمرا। एक जमात आएगी काफिरों की, अल्लाह फरमाएंगे वसीक الذين كفروا, हां को इस हां को धक्के मार के और कहां ले जाओ? जहन्नम में सीधा ले जाओ, फरिश्तों को हुक्म होगा। और वसीक الذين اتقوا ربهم الى الجنة زمرا। क्या ईमान वाला है, ऐ काश कि ईमान वाला बनकर चला जाए, फिर अल्लाह
کی طرف سے اعجاز دیکھنا. ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا وکوائب اترابا. کیا اعجاز ہے, کیا اکرام ہے. دنیا میں مکان بناتے ہیں تو گاڑا مٹی کم پڑ جاتا ہے تو قرضہ لینا پڑتا ہے, جی کام روکنا پڑتا ہے, اور سجا بجا کر مکان جب تیار ہوتا ہے دل خوش ہوتا ہے. اور اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں اے ایمان والا اپنے ایمان کو بچا کر آ جاؤ, یاقوت مرجان سے بنا ہوا محل عطا کر. یاقوت مرجان ایک پتھر بیچ دیجئے تو ایک محل بن جائے گا, اور یاقوت مرجان سے اللہ جنت کا محل تیار کرے گا. تو آپ بتائیں وہ محل کیسا ہوگا. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو نصیب فرمائے. میرے دوست بزرگوں, اس کو پانے کے لیے اللہ نے قرآن میں جگہ ایک دو جگہ نہیں 100 جگہ ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو عملوا الصالحات, اچھے اعمال کو. جہاں ایمان والے کا لفظ آیا عملوا الصالحات کا لفظ آیا, اے ایمان والو عمل صالح کا. بار بار کیوں اللہ کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ جنت کا ملنا اعمال صالحہ پر موقوف ہے. جنت کی بہاریں, جنت کی آرائشیں, جنت کی نعمتیں, یاقوت و مرجان اور جنت کی حوریں, یہ سب ملے گی اس شرط کے ساتھ ایمان کو بچا کر جائیں. بیچارے بوڑھے ماں باپ بک بک کر رہے ہیں, آپ باپ بیٹا سننے کو تیار نہیں, نافرمانی کر. اللہ کے نبی نے فرمایا شب قدر میں یا شب بارات کے دن کی رات میں اللہ تعالیٰ چند لوگوں کی دعا قبول نہیں فرماتے, اس کے گناہ کو معاف نہیں فرماتے ہیں, ان میں سے ماں باپ کا نافرمان بھی, ماں باپ کا نافرمان بھی ہے. اور مشرک شرک کرنے والا اس کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی ہے. اسی طرح رشتے ناطے کو توڑنے والا, رشتے ناطے کو توڑنے والا اس کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی ہے. شراب کا پینے والا, آج تو شراب ہمارے نوجوانوں میں, نوجوانوں کا ایک طبقہ ہے, نوجوانوں کی ایک جماعت ہے جو گانجہ مارتی ہے, استغفراللہ بولنے میں شرم آتی ہے. مسلمان ایمان والا شراب پیے گانجہ پیے جو حرام ہے, سراسر حرام ہے, جس پر اللہ کی لعنت اور پھٹکار ہے, ایسا عمل ایمان والا کرے گا, یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے ہم ایمان والے ہیں. موت کا فرشتہ کب آئے گا یہ نہیں سوچنا, آگے بڑھیں گے چھوڑ دیں گے. وہ آلت ایسی ہوتی ہے چھوٹتی نہیں, زندگی کو عقارت کر دیتی ہے, زندگی کو برباد کر دیتی ہے. اس لیے خدا کے واسطے اپنے دوستوں میں بھی اگر کوئی شرابی ہے تو ہماری ذمہ داری ہے جس طرح بھی چاہے اس کو شراب کی عادت سے بچا لی. ان کے ماں باپ کی, ان کی بیوی بچوں کی دعائیں آپ کو ملیں. اگر ہمارے کام سے ہمارا بھائی رک جاتا ہے, اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری شریف کی حدیث ہے, بخاری شریف میں اللہ کے نبی نے فرمایا انصر اخاک, کیا فرمایا, انصر اخاک ظالما او مظلوما, فرمایا کہ اپنے بھائی کی مدد کرو. کیا فرمایا, اپنے بھائی کی مدد کرو. کتنے بھائی مدد کر رہے ہیں, ہاتھ اٹھائیے, اٹھائیں گے ہاتھ اٹھائیے. ہمارے مرحوم عبد الوحید خان صاحب کی ایک عادت تھی, ہمیشہ دیکھتا تھا کسی کو 10,000 کسی کو 5,000 روپیہ دے کر, وہ چلانے والی جو گاڑی ہوتی ہے نا اس کو دے کر کہتے تم کرو آپ پیسہ پھر واپس کرنا, حالانکہ واپس نہیں لیتے لیکن تجارت پر کاروبار پر اس شخص کو کھڑا کر دیتے. ہر ایمان والوں کی جن کو اللہ نے مال دیا ہے ان کی ذمہ داری ہے, ہمارے پڑوس میں, ہمارے رشتہ داروں میں, ہمارے محلے میں کوئی غریب ہے تو 10,000 20,000 دے کر تجارت کے لیے ان کو کھڑا کیا جائے, ان کی غربت سے ان کو نکالا جائے. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں انصر اخاک, اپنے بھائی کی مدد کرو, اپنے بھائی کی مدد کرو. ظالما او مظلوما, چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. تو مظلوم تو بات سمجھ میں آ گئی, ایک آدمی کو ایک آدمی مار رہا ہے تو بیچارے کو بچانا ضروری ہے, لیکن ظالم کی کیا مدد کرنا اور ایک ڈنڈا لے کر اس کو مارنا کیا نہیں. صحابی نے پوچھا تو اللہ کے نبی فرمایا ظالم کی مدد یہ ہے کہ جو ظلم کر رہا اس کو ظلم سے روک دو. کیا فرمایا, ظلم سے روک دو. آج ہماری حالت یہ ہے, ہمارے گھر میں کھڑکی سے دریچے سے بیٹھ کر یہاں سے تماشا دیکھتے رہیں گے اور ایک آدمی بیچارہ ایک آدمی کو مار رہا ہے, بے قصور مار رہا ہے اور مار رہا ہے مار رہا ہے, تماشا دیکھ رہے ہیں, ہمیں کیا غرض ہے اس میں جانے. جی یہی کام ہے ایمان والوں. اللہ کے نبی فرمایا کہ ظالما او مظلوما اس کو ظلم سے روک دو, یہ بھائی کی مدد ہے, بھائی کی مدد ہے.
मेरे दोस्त और बुजुर्ग, बातें बहुत लंबी होती चली जाएंगी और असल तो आपको तिलावत करना, नमाज पढ़ना, इबादत करना, बयान तो जुमा जुमा आप सुन ही लेते हैं, लेकिन मजमा चूँकि बहुत ख़ास मजमा होता है और जब मजमा होता है तो अल्लाह दिल से बात भी निकालता है। बहरहाल तो अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि देखो हम आमाल अच्छे करेंगे तो अल्लाह के इनाम से नवाजे जाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान पाक की एक आयत में फरमा रहे हैं कि वला तक्फु मा लैसा लक बिही इल्म, इल्म का सीखना चाहे दीनी तालीम हो या आसरी तालीम हो ज़रूरी है। आज अपने बच्चों को माशाल्लाह माहौल तो है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन और आगे बढ़ना और आगे की तालीम का सोचना, अपने बच्चों को आला से आला तालीम देना, SLC पढ़ाकर पढ़ाई को नहीं रोकना, या हमारे माशरे में, हमारे महल्ले में, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे गरीबों में अगर मालूम हो जाए और हमारे पास अगर पैसा है कि पढ़ाई पैसे की वजह से ये बच्चा SLC पढ़कर रुक लिया, तो हमारी जिम्मेदारी है उस बच्चे को आगे बढ़ाना, उसका एडमिशन कराना। अगर हमारे पास सहूलत नहीं है, चार दोस्त मिल जाएंगे, आज तो आज की जो कंपनियां सैलरी दे रही है माशाल्लाह 40,000 50,000 80,000 लाख उससे ऊपर, तो कहीं ना तो खर्चा हो ही रहा है, पैसा खाने में, पीने में, ओढ़ने में, बिछाने में हो रहा है, मुसलमान के पैसे तो इसी में जा रहे हैं, लिबास किस में जा रहे हैं, ईद रमजान मुबारक आ रहा है, कहाँ जा रहे हैं पैसे, लिबास में 10,000 का कपड़ा चाहिए, उससे कम का नहीं चाहिए। ऐ काश कि वो पैसा किसी और अच्छी चीज़ पर लग जाए। अल्लाह ने हमें इसीलिए बनाया, जिसम ढांकना है कपड़ा अल्लाह ने दिया है, पहन लिए कोई एतराज नहीं, अच्छा से अच्छा पहन लिए, लेकिन एक लिमिट होना चाहिए। हमारे माशरे में, हमारे पड़ोस में अगर कोई गरीब है उसका भी इंतज़ाम कीजिए, उसका भी इंतज़ाम कीजिए। तो अल्लाह रब्बुल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और कुरान पाक की आयत में फरमाया वला तक्फु मा लैसा लक बिही इल्म, जिस चीज़ का तुमको इल्म नहीं हो उसके पीछे तुम नहीं पड़ना। मा लैसा लक बिही इल्म, आज हमारी हालत यह है हमको मालूम नहीं होता, कोई चीज़ कहीं से मालूम हो जाती है और बयान करने के बजाय उसमें और मिर्ची मसाला लगा लेते हैं और उसको व्हाट्सअप से फैला देते हैं, क्या कर देते, दोस्तों में फैला देते, जी ये भी बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह। व्हाट्सअप इस्तेमाल करते हैं ना, अगर सही से इस्तेमाल नहीं किया तो अल्लाह के यहाँ पकड़े जाएंगे। उसका सही इस्तेमाल करना, अगर अच्छा मैसेज है जिससे दुनिया का नफा है तो ठीक है, लेकिन खलफशार होने वाला है और बिगाड़ पैदा होने वाला है, नफरत पैदा होने वाली है, तो ऐसी बातों को खुदा के वास्ते शेयर मत कीजिए। जिसमें मुल्क की खैरखाई हो, कौम की खैरखाई हो, इंसानियत की भलाई हो, ऐसे मैसेज को आगे भेजिए, और ऐसा मैसेज ना हो तो आगे मत भेजिए। अल्लाह के वास्ते अपने बच्चों को दीनी तालीम से आरास्ता कीजिए और खुदा के वास्ते मुत्तहिद होकर रहिए। और आखिरी बात यह है, रुजू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ हम सब रुजू हो जाएं। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मेरी उम्मत की उम्र औसतन, फरमाया मैक्सिमम औसतन मेरी उम्मत की उम्र 60 से 70 साल, क्या फरमाया, सितूना 60 से 70 साल के दरमियान होगी। देख लीजिए आज नौजवान बच्चा 30 साल का, 32 साल का, 40 साल का, 50 साल का जा रहा है कसरत के साथ अमवात हो रही है, अल्लाह के नबी ने फरमा दिया। तो आप बताएं, जरा ठहर कर सोचे, मेरी जिंदगी का एक 3 हिस्सा चला गया, 1 हिस्सा बचा हुआ है, तो अब उसे हमें कितनी तैयारी करना चाहिए। शादी के लिए 6 महीना पहले तारीख मुकर्रर होती है और उसके बाद जैसे जैसे वक्त करीब आया, अब बस 20 दिन बच गया, 1 महीना बच गया, 4-5 महीना निकल गया, अब 1 महीने काम कंप्लीट करना है, तैयारी करना है। इसी तरह आखिरत को भी तो सोचे, खाली दुनिया ही सोचेंगे, दुनिया के सामने आखिरत को भी तो सोचे कि हमारी जिंदगी का 3 हिस्सा चला गया, 1 हिस्सा बचा हुआ है, और वो भी यकीन नहीं, 1 दिन की भी बात जा सकता है। उम्मीद पर दुनिया बाकी है, अगर उम्मीद के एतबार से भी अगर 1 हिस्सा बाकी है तो उसकी क्या तैयारी, कुछ तैयारी नहीं। तैयारी तो ये होनी चाहिए कि एक वक्त की नमाज न छूटे। बहरहाल अल्लाह से दुआ है, अल्लाह ताला ऐसे मौके पर जो कुछ बातें कही जाती है
अल्लाह ताला हमें उस पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। और रुजू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ रुजू हो जाइए, जैसा कि हदीस पाक आपके सामने अभी पढ़ी गई थी, अद्दुआ मुखुल इबादा, अल्लाह से रुजू कीजिए, अल्लाह से मांगिए और ना उम्मीद मत होइए कि अल्लाह ताला कहाँ कबूल कर रहे हैं, अल्लाह ताला कहाँ सुन रहे हैं। क्यों नहीं सुन रहे, इस पर गौर कीजिए, क्यों नहीं सुन रहे हैं, इस पर गौर करना है, अपने आमाल पर गौर करना है, अपने मामला पर गौर करना है, इन चीज़ों पर ध्यान देना है कि हमारी दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही है, हमारी दुआ क्यों नहीं पूरी हो रही है, इस पर गौर करना है। लेकिन अल्लाह फरमा रहे हैं ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना, खबरदार। ये तो औरों का काम है ना उम्मीद होना, मोमिन की शान ये है आखिरी सांस तक भी अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना है। इसलिए हर मोमिन को चाहिए दुआ का एहतमाम कीजिए और अल्लाह से रिश्ता मजबूत कीजिए। अल्लाह जो कल था आज है वही रहेगा, वही एक ज़ात ऐसी है जो हमेशा से है और हमेशा रहने वाली है, वही सब कुछ करने वाली है, उसके बगैर कोई कुछ नहीं कर सकता है। इस ईमान और अकीदे के साथ अल्लाह से अपना रिश्ता मजबूत कीजिए, मदारिस को मसाजिद से अपना रिश्ता कायम कीजिए, उलमा से अपना रिश्ता कायम कीजिए, पड़ोसियों का ख्याल कीजिए, बड़ों का अदब कीजिए, माँ बाप की खिदमत गुजारी कीजिए, बीवी बच्चों का जो फ़र्ज है, जो जिम्मेदारी है, उस पूरी जिम्मेदारी को निभाइए, तो इंशाअल्लाह पक्के सच्चे हम मोमिन बनकर जाएंगे। फिर अल्लाह का एजाज होगा और इकराम होगा, हम नेमतों से नवाजे जाएंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमें और आपको कहने से अमल की तौफीक इनायत फरमाए। वाखिर दुआवाना अनिल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।